नमस्ते। ओम नमः शिवाय। मैं योगिनी ज्योति। आज हम बात करेंगे सूर्यभेदी प्राणायाम के बारे में। यह प्राणायाम सर्दी संबंधित रोगों के लिए बहुत ही उपयोगी प्राणायाम है। हमारे शरीर में 3 तरह की नाड़ियाँ होती हैं, ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना। जो पिंगला नाड़ी होती है उसे सूर्य नाड़ी भी कहा जाता है। पिंगला नाड़ी हमारे राइट नोस्ट्रल में होती है। इस प्राणायाम में हम सूर्य नाड़ी का भेदन करते हैं, इसलिए हम इसे सूर्यभेदी प्राणायाम कहते हैं। आइए हम देखते हैं इस प्राणायाम को किस प्रकार करेंगे। सबसे पहले किसी भी सुखासन, पद्मासन या वज्रासन में बैठ जाइए। स्पाइन आपकी सीधी रहेगी। आपके हाथों की प्रणव मुद्रा बनाएंगे। फर्स्ट 2 फिंगर्स जो है उनको फोल्ड करेंगे, थंब को ऊपर रखेंगे। राइट नोस्ट्रल पे नहीं रखना है आपको, लेफ्ट नोस्ट्रल पे रखेंगे। राइट से ब्रीद इन करेंगे 5 काउंटिंग तक और 10 तक लेफ्ट से ब्रीद आउट। ब्रीद इन करेंगे 1 2 3 4 एंड 5। ब्रीद आउट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। कम बैक। आप इसी तरह से इस प्राणायाम को करना है। राइट से ब्रीद इन करना है, लेफ्ट से ब्रीद आउट करना है। आइए अब जानते हैं इसके फायदे। सबसे पहले तो ये सर्दी रोगों में बहुत लाभदायक होता है। जैसे श्वसन संबंधी जो रोग होते हैं, सर्दी, जुकाम, बुखार, अभी जो कोरोना चल रहा है उसमें अगर किसी व्यक्ति को सर्दी रहती है तो यह प्राणायाम उसके लिए बहुत लाभदायक प्राणायाम है। इसके अलावा जिन लोगों का बीपी लो होता है उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा प्राणायाम है। यह हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा प्राणायाम है, क्योंकि यह हमारी बॉडी में हीट को जनरेट करता है। इस प्राणायाम को करने से हमारी बॉडी में गर्मी बढ़ती है, ऊर्जा का संचार होता है। इसलिए जो लोग कम बोलते हैं, इनवर्ट होते हैं, उनके लिए भी एक बहुत अच्छा प्राणायाम है। जिन लोगों के पेट में कीड़े वगैरह हो जाते हैं उनके लिए भी एक बहुत अच्छा प्राणायाम है। अब हम जानेंगे कि लोगों को इस प्राणायाम को नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को हाई बीपी है, हार्ट प्रॉब्लम है, या जिनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा हीट होती है, गर्मी ऑलरेडी है, तो इस प्राणायाम को किसी योगा इंस्ट्रक्टर के निर्देशानुसार ही करना चाहिए। थैंक यू सो मच मेरे चैनल को लाइक करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए।